رضا ہے ہم غلامان احمد رضا ہے ہر کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں میرے سنی حنفی بریلوی جنتی مسلمان بھائیو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ میں محمد طاہر رضا قادری آپ لوگوں کی خدمت میں ایک نئی آڈیو کے ساتھ جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ نرسمہ نند پاکھنڈی نے ہمارے حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کی اور قرآن مقدس کی شان میں بھی اس نے گستاخی کی تو اس گستاخی کا جواب نہ تو کسی وہابی نے دیا نہ کسی دیوبندی نے دیا دیوبندی بھی خاموش رہے اور وہابی بھی خاموش رہے اگر اس کا جواب دیا تو ہماری ہی جماعت کے حضرت علامہ مفتی سلمان رضا آذری مدد اللہ النورانی نے اس کا جواب دیا اور اس کو مباحلہ کا چیلنج کیا اس نے وہ مباحلہ کا چیلنج قبول تو کر لیا لیکن میرا ایمان یہ کہتا ہے کہ وہ اس مباحلے کو میں کھڑا اتر نہیں سکتا اور نہ ہی وہ میدان میں آ سکتا ہے اور اس کا 17 رمضان شریف 30 اپریل کو ٹائم بھی دیا ہے کہ وہ رام لیلا گراؤنڈ دلی میں آئے اور وہاں آگ جلائی جائے گی اس میں وہ بھی کودے گا اور میں بھی کودوں گا لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ اب ادھر ادھر رائے فرار اختیار کر رہا ہے وہ نہیں آئے گا اسی پس منظر میں آج ہم نے ایک دیوبندی کے مناظر حافظ انتظار اور لنگاڑا سے بات چیت کی جو ہمارے عالم بھائی ناگپور کے رہنے والے ہیں انہوں نے اسی موضوع پر اس سے گفتگو کی تو وہ اس موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے تیار نہیں ادھر ادھر رائے فرار اختیار کر رہا ہے اور سوائے بدتمیزی کے اس نے کوئی بات نہیں کی آپ اس پوری آڈیو کو سنیں اور خود فیصلہ کریں اور آپ خود سمجھ جائیں گے کہ ان لوگوں کو ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کتنی محبت ہے اور کتنی چاہت ہے انہیں اور کتنی محبت ہمارے نبی سے رکھتے ہیں وہ آپ خود فیصلہ کر لیں گے کیونکہ اس شخص نے کوئی بھی جم کر اس موضوع پر بات کرنے کی جسارت نہیں کی یہ ادھر ادھر بھاگتا رہا اور بدتمیزی کرتا رہا اور گالی گلوچ دیتا رہا اور اس سے جب کہا گیا کہ 17 تاریخ کو دلی رام لیلا گراؤنڈ میں آپ کتنے آدمیوں کے ساتھ وہاں جائیں گے تب آپ اس کا جواب خود سن لیں اس آڈیو کو پوری سنیں اور پوری سننے کے بعد اس آڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور میرے چینل جو رضا کا نہیں وہ ہمارا نہیں کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں تاکہ ان دیوبندی وہابی اور تمام فرقہ باطلہ کے گندے عقائد آپ لوگوں کے سامنے آ سکیں اور آپ اپنے ایمان و عقیدے کی حفاظت فرما سکیں اور میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ اس رمضان شریف کے روزے رکھیں اور نمازوں کا اہتمام کریں اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہمارے مفتی سلمان رضا آذری مدد اللہ النورانی کے لیے دعا کریں کہ اللہ رب العزت ان کی اپنے نورانی فرشتوں کے ذریعے حفاظت فرمائے آمین انتظار سنو ایک مسئلہ میں پھنس گیا ہوں تو میں آپ کے پاس فون لگایا ہوں سب کر دیں گے اگر ہوگا تو اور حل کرنے والوں کے لیے 50,000 کا انعام ہے میری اگر ہوگا تو بتا دیں گے ضرور چلو تھانوی جی کے اوریجنل بپا کا نام بتا دو تھانوی جی کے ابا کا نام بتاؤ اتنی سی بات ہاں ٹھیک ہے بتا دیں گے بتاؤ ہاں تو بتا دے نا ٹائم پہ کام کی بات کرے گا فی الحال کیا میرا ستانا نیا فالتو بول دوں گا میں اتنے بڑے تم علامہ کامت پاجامہ ہو تم سمجھ میں نہیں آتا کیا ہسٹری سے بات تم کو یاد نہیں ہے جواب سے میرا اوریجنل باپ کا نام بتاؤ پہلے باپ کا نام ثابت کرنے سے کیا ہوگا پہلے مجھے یہ بتا تاکہ تم اپنے آپ کو حلالی ثابت کر سکو اس کو کیا ہوگا یہ مجھے بتا تاکہ تم اپنے آپ کو حلالی ثابت کر سکو کہ تم حلال کی پیداوار ہو حلال کے جو ہمارا باپ ہے جو ہم حلال کی پیدا ہو اس سے کے دل میں بندھے ہوئے ہو نا تم اس کے دل کے پیچھے بیٹھ کے بہت ہنستے ہو نا بڑی بڑی کہ میں یہ کام کی بات کر کام کی کام کی بات کر بتا اوریجنل کام کی کام کی بات کر اچھا ایک منٹ آپ خاموش رہیے اچھا لو میں کام کی بات کر رہا ہوں ہم بھی بتا رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے ہیلو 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 نسب نامہ کہاں ملتا ہے اس کا جا کے معلوم ہے پھر تھانے میں اور وہ پولیس کا نام بھی نہیں پولیس کا نام بھی نہیں ہے کہ کون سا پولیس کے ساتھ کیا کیا تو وہ آ کے اب دنیا میں آیا
मेरी बात करो ना आलम भाई, बात करो ना। अरे तो ये बात नहीं देंगे तब तो करो। तुम्हें कितना रिकॉर्ड कराने पड़ रहे हो? कौन बोल रहा है? अरे यार आप लोग कहाँ बोल रहे हैं? मैं इतनी हिम्मत है किसी के अंदर तो अकेला बात कर सके? मैं बात करूंगा, मेरे नहीं बोल रहा है। किसी की माँ ने दूध पिलाया जो अकेला बात कर सके? हाँ मेरी माँ ने दूध पिलाया, लो मैं बात कर रहा तुमसे, करो। कहाँ से बोल लिया तुमने, कहाँ से बोल लिया? मैं नागपुर से बोल रहा हूँ, मेरा नाम आलम जा कादरी इस्माइली है, नागपुर से। कहाँ से? नागपुर सरकार का वो छोड़ो, अब तुमने बोला ना कि किसी ने मान रोजा खाने के मान दूध पिला के चले, मैं अकेला बात करता तुमसे, चलो चलो बात। अपने नंबर से फोन करके बात करो, क्यों फटी क्या नंबर लगा रखा तुमने? ओ सुने मेरी बात, मेरी बात सुनो ना तुम यार, तुमने अरे तुम्हारी यही औकात है, तुम एक दूसरे के ऊपर फोन पे करते हो, तुम्हारे आदमी बात कर सके, फालतू बकवास मत करो, इतने फालतू बकवास करने से कोई फायदा नहीं होगा। ब्लैक लिस्ट में नंबर क्यों डाला बंदी? है बंदी क्या बंदी? हेलो हेलो। अच्छा मैं तुमसे पूछता था, प्रशांत जी से बात करो, ज्यादा नहीं 5 मिनट बात करो, उसके बाद से तुम कर देना ठीक है, मेरी बात सुनो। बोलू? अरे बोलू, क्या बोलू? अरे बोलू, मैं बोल रहा हूँ कि अरे सुन तो लो मेरी बात को, नरसिंहा नंद ने जो सरकार परेशान करते हो तुम, मेरी बात तो सुन लिया, बीच में टाइम फोन करा तो हरामी, फोन करता तो हरामी। हेलो हेलो, कादरी का फोन कर दिया क्या? अरे इसको फिर से लगाइए यार, बहुत छीना पान के ऊपर रहते हैं, कोई रोजा खानी मेरे से बात कर ले। अरे रोजा खानी तैयार हुआ ना माँ का दूध पीने वाला, बात करो ना। अरे रोजा खानी की किसी माँ ने ऐसा दूध नहीं पिलाया, बात कर। सुनो ना, ये देखो बोलना मकसद नहीं होता है, ऐसा दलील नहीं होता है, पेश करना दलील होता है। अभी मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, अब तुम बोलोगे मारता, तुम बोलोगे अब मार के देखते जाओ, लंगड़ा बात तो सुनेगा, मेरी बात तो सुनो भाई। दाम खोर कंजर की औलाद फालतू के बकवास कर रहा, लंगड़ा बात तो सुन ले, आला हजरत को पैदा आ रहा है, हजरत के मतलब पैदा हो गया, फालतू बात जो माँ का दूध पिया है उनसे बात कर रहे हैं ना लंगड़ा, तुम बात करो, बात तो सुनो, आला हजरत के पैदा हो गए, काम की बात कर रहे हैं। अंग्रेज की नाजायज औलाद, ओ आला हजरत की पैदावार, ओ अंग्रेज के पैदावार, ओ आला हजरत की पैदावार, ओ अठारह सौ छप्पन की पैदावार, ओ अठारह सौ छप्पन की पैदावार, दोनों पैर टूट गया, 14 साल पहले के है, हमारी बात करो ना, इसका दोनों पैर टूट गया ऐसा लग रहा है, कहा गए 1856 मैं काम की बात करते हैं, बीच में बोलो, फिर बीच में कहानी की बात तुमसे कर रहा हूँ, अरे सुन तो लियो, आवाज तो साफ कर लिया अपनी, अबे मेरी बात तो सुन लियो, मैं क्या दूसरे फूल कौन बोल रहा, तेरी आवाज कट कट जा रही, अरे मैं बोल रही हूँ तुम्हारे दिमाग में ना उतरे, सुन तो लियो मैं क्या बोल रहा हूँ, पता चल गया, मैं ये बोल रहा हूँ कि नरसिंहा नंद ने जो अभी सरकार करीम अलैहि सलातो व सलाम के साने पाक में साने अकदस में जो गुस्ताखी की है, हाँ। तो मुझे ये बताइए, आज देवंद वाले के कान सूंग हो गया है कि सांप सूंग हो गया है, क्यों नहीं आज वो अपनी कदम को आगे बढ़ाया, कहा जब सरकार गुस्ताखी हुआ कर रहा, क्यों तुम हिंदुस्तान में नहीं रहते हो, बाहर मुल्क में ये बात तो तुमको नहीं पता है कि जिस नदी का तुम कलमा पढ़ते, सुनो ना, जिस नदी का तुम कलमा पढ़ते हो उस नदी के प्यारे आका के बारे में ऐसा सा अल्फाज को कहा गया, कुरान करीम के सामने गुंडों का किताब बतलाया गया, माधव तो तुम्हारे दिल में मोहब्बत नहीं है, अरे तुम तो कह रहे जुबान गंदी कर रहे हो, नहीं कर रहा हूँ मैं तुमसे, तुमने बोला ना काम की बात, कहानी की बात कर रहा हूँ, नहीं नहीं तुम बहुत अच्छा आदमी हो यार,
तुम बहुत अच्छा आदमी मुझे पता है, इसलिए बोला तुम फालतू बात कर ही नहीं सकते। समझेगा? हाँ तो मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि मतलब ऐसे शख्स के लिए आपका क्या कहना है? ऐसे शख्स के लिए मुझे क्या कहना? अरे जी, अरे तो इतना देर से मैं आपको बता रहा हूँ, नसीहा नंद ने हमारे आका के सामने गुस्ताखी किया है, अकवान करीम के सामने गुस्ताखी किया है, अब मान लीजिए अल्लाह के सामने गुस्ताखी किया है, तो ऐसे तो देवंद वाले ने आज आगे क्यों नहीं बढ़ा, क्यों नहीं कहा कि हम भी तुमको मुनाजिरा का चैलेंज करते हैं, या मैं डिबेट करता हूँ तुमसे, या ये बोलता कि मैं मोबाइले का चैलेंज करता हूँ, ऐसा तो कुछ नहीं है। और देवंद वाले ने फोन करके, देवंद वाले ने फोन करके बोल रहा है कि नसीहा नंद को कि तुमने जो किया वो ठीक कहा, सही कहा, मगर तुम मारे जाओगे। किसने कहा? देवंदी ने कहा, सुनो क्या कहने किसी का नाम तो है देवंदी का? हाँ है ना, कौन सा अजाउद्दीन कुछ है उसका नाम, उसने कहा है वाली बात को। उसको हम लोग कॉल लगाए, हम लोग उसको कॉल लगा के बात भी किए उससे, वो क्या बोलता है कि मैंने ऐसा नहीं बोला। बताओ क्यों बोल रहा है? अरे तो अबे मुझे तो पता है कि झूठ की बुनियाद तो पूरी डेमंडी थी, इसलिए झूठ को पहले मेरी बात तो सुना एक मिनट। अरे सुन पहले पहले देखो, इतनी दूर से बैठे बैठे तुम झूठ का पता लगा रहे हो। बात है देखो, फर्को मत, तुम्हारी जात की बात नहीं, मेरी जात की बात नहीं है, तुम्हारे बहू बेटी के बारे में कुछ कहा नहीं है उसने। अरे कहता था तुम आसमान पर उठा लेते, बारे में कहा है, तुम क्या कहने? अरे मिला दे, बाहर निकल जाते हो। अरे ये साबित है, यहाँ के साबित है, आज क्यों नहीं तुम उठे? अरे सबसे बड़ा गुस्सा तो तुम लोगों तो उठे नहीं कहा इसे। तुम्हारे किताब में मिलती है कि नबी मर के मिट्टी मिलेगा, तुम्हारे किताब में मिलता है कि फिर किसी का इल्म नहीं है नबी को, तुम्हारे किताब में मिलता है कि नबी का इल्म ऐसे जैसे जानवर पागलों को है, तो तुम्हारे घर से अकीदा दूसरे को मिलेगा तो बोलेगा ही, तो सबसे पहले तो तुमको मार देना सीधा। अरे हुकूमत को मैं इस बात को बोलूंगा कि सबसे पहले देवंदिया सूरा है, वहाबिया सूरा है, ये जब तक देवंदी सूअर का बच्चा रहेगा, वहाबिया सूअर का बच्चा रहेगा, ये हिंदुस्तान का भी अमन अमान का नहीं बन सकता है, क्योंकि देवंदिया इतने बड़े हरामखोर की औलाद है, सूअर का बच्चा है, कि आज नसीहा नंद ने गुस्ताखी किया है तो तुम लोग के बुनियाद से कहा, क्योंकि तुम लोग तो सारे लिबास के टोपी के लिबास में, कुर्ता पजामा के लिबास में गुस्ताखी करते हो खबीर। कहा गया रे लंगड़ा? आ गया था ये बात गया। अरे क्या बात करेंगे ये लोग, तुम बोलो ठीक है, आपको समझ रही है, बोलिए। मैं ये कह रहा हूँ कि जिसने ये बोलना है, जिसने भी देवबंदी ने कहा है, तो सही पता लगा लिया तुमने देवबंदी हो? अच्छा बोलो बोलो, तुम बोलते रहो, जब तुम्हारा स्टॉपिंग शुरू होगा तो सही पता लगा लिया तुमने देवबंदी हो? क्या बोले? अरे करोड़ों बार सही पता लगा लिया तुमने देवबंदी हो? हमको बोल रहा है कि तुम्हारे देवबंदी को बनाने को बोल रहे हो? देवबंदी मौलाना बोल रहे हो तुम्हारी देवंदियत की बात आई तो तुमने ये बात को कह दिए कि मेरे मौलाना ने ऐसा कहा है, तुमको इस बात की क्या दलील है? मगर नसीहा नंद ने तुम्हारे नबी के सामने गुस्ताखी किया, इसके ऊपर तुमने कुछ बोलना नहीं है? तो किसने कहा? उसका नाम तो बता मुझे, उसका नंबर तो मुझे बात करें उनसे। भेज दिया है, भेज दिया, सुन लो, नेट पर चला गया, भेज दिया भाई। सर कह रहे हैं, हाँ सर्च हो रहा है, तुम्हारे मोबाइल पे चल जाएगा, जाकर सुन लेना, बात कर लेना, ठीक है ना? अब तुम हमको ये बताओ, हाँ सुनो सुनो ना, बात करूंगा उसके बारे में, बात करूंगा फिर। अरे भागो यार, बात तो सुन लो। अरे भाई मैं अलग में चला है, जब मैं इससे बात कर लूंगा, जब उसके बाद फोन पक्का ही आराम होगा, तुम बोलोगे तो तुमको बोल देगा वो कि मैंने ऐसा बोला है। मैं बोलता हूँ वो अमाम के बीच में जाहिर नहीं कर सकता, जिस दिन जाहिर कर दिया कुत्ते बना बना के मारा जाएगा ये लोग। हो गया काम खत्म हो गया। अरे मेरी बात तो सुनो यार, सुनो ना मेरी बात, सुनो तुम सुनते हैं? नहीं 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 यार, तुम्हारी तो मैं सुनता हूँ यार, तुम बोलो तुम बोलो बोलो तुम बोलो बोलो। अरे कह रहा हूँ आपने मेरे पास वो भेजा है आईडी या नंबर जो भी कुछ है, तो मैं उनसे बात करूँगा, जो उसके बारे में बात करूँगा ना तुमसे। चलिए चलिए, इसका बात यहाँ पे खत्म हो गई, ठीक है ना?
अब आप सुनिए, आप जवाब दीजिए, आप ये बताइए कि आपने इसके लिए क्या किया, बड़े बड़े देवंदियत ने अपने कदम को आगे क्यों नहीं किया, जो नबी के सामने गुस्ताखी की गई है, तो आज क्यों नहीं अपने कदम लोगों आगे नहीं बढ़ा, क्यों नहीं आए मोर्चा निकाला आज, जब थोड़े एनआरसी की बात आया था, देख रहे को बढ़ाना ना बढ़ा दिया। अच्छा नेट पे देखो, जब 12 तो पूरे वहाँ भी पूरे देवंदी इकट्ठा होके अपने दोनों भाई भाई से ये कहाँ से साबित है, ये मनाना आप दीदी के साथ में जाएंगे रोमांस करेंगे ये कहाँ से साबित है, दीदी के साथ ये कहाँ से साबित है, और बाल बच्चे का बच्चे सब बीता है, जब तुम तेरे आला हजरत को ठुकरा रहे तो तुम तुम्हारे नजदीक और क्या होगा, अगर सामने रहता ना दो जाकर खींचे रहता बैठा तेरे को। सुनिए सुनिए क्या क्या बोले आला हजरत, हेलो लंगला, अरे सुनिए ना, हेलो कहाँ फोन, अरे यार क्या बात कर रहे हैं, मन खराब कर देता जब बात करो, अरे यार तुम इससे सिर्फ एक बात करो कि तेरा क्या वो है इसमें, ये बता यहाँ क्यों नहीं आ रही तू, तो नहीं बोलने मेरा नंबर विदेश में क्यों डाल के रखा है तू, मेरा नंबर विदेश में डाल के रखा है तू, मैंने मेरे आपसे बात एक महीना पहले आपसे बात हो चुकी है मेरी, समझे ना, विदेश में तुम डाल, मैं बता दे रहा हूँ मैंने लिस्ट में नहीं डाला भाई, मैं सुनो मेरी बात सुनो, चलिए मेरे से बात कीजिए ठीक है, क्या बात है, सुनो मैं ये कह रहा हूँ कि 17 रमजान 28 अप्रैल को जो मुफ्ती सलमान, सुनो सुनो मेरी बात सुनो, 30 अप्रैल अच्छा हाँ, जो मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने बरेलवी ने जो चैलेंज मोबाइल का चैलेंज किया था नसीरा नंद पंडित से, जो दिल्ली के रामलीला मैदान में आग जलाने की बात हुई थी समझे, और उसने कहा, इन्होंने कहा कि वो एक आग जलाएंगे उसमें मैं अपनी कुआने कर्मी लेके कूद दूंगा, अब तू अपने जितने नापाक किताबों लेके कूद जाना, तो अब ये बताइए कि आप उसमें जाइए कि नहीं जाइए अपने देवन के मौलाना को लेके, उसमें जाओगे लगाने के, तो आप जाइए कि जाइएगा, अगर भाई आपकी आगा के नामों से निकाला की बात है तो आप वहाँ नहीं जाइएगा, कि हक बातों को कौन है, अरे बोल रहा हूँ दिल्ली के रामलीला, दिल्ली के रामलीला मैदान में, अच्छा तो जाएंगे। तो क्या, मैं आपसे पूछ रहा हूँ जाएंगे कि नहीं जाएंगे, इंशाल्लाह पक्का नहीं है कोई, अच्छा तो इंशाल्लाह का मतलब क्या होता है, इंशाल्लाह का मतलब ही होता है पक्का, जब ज्यादा सच्चा होता है तभी इंशाल्लाह बोला जाता है, अबे यार तुझे कहाँ तक बताऊँ मैं, अरे तो तुमको नबी से मोहब्बत नहीं है, अगर नबी से मोहब्बत होगी तो नबी से मोहब्बत रहने की सुना करना है कोई काम, यहाँ ऐसी बात है, यहाँ तो यही साबित होता है कि जिसको नबी से मोहब्बत नहीं है वो इसी बात की दलील है, और हक बातिल का पहचान यहाँ से भी हो जाएगा, जो नहीं जाएगा रसूल हूँ तो आशिक रसूल का बुनियाद क्या है यहाँ से पता चलेगा ना, अगर आप पूरे देवबंदी को लेकर जाइएगा तो मानेंगे आप लोग को, अभी तो देखेंगे आप लोग कितना हक पर है आप लोग, अच्छा देवबंद जाएंगे ना, अरे हम जाएंगे, आपको पूरा गारंटी है, पूरा गारंटी ले रहे हैं, पूरा गारंटी तारीख आने पर ले जाएगी ना, अच्छा आप एक बार बताइए हमको, जो देवंती पूरे जब सरकार की बात आई गुस्ताखी की बात आई तो नेट पे एक ऑडियो तक नहीं छोड़ा, वीडियो तक नहीं छोड़ा, वो क्या यहाँ से राम लिया जाएगा, जब वो ऑडियो तक नहीं नेट पे छोड़ सका, ना किसी फतवा ने जवान की अकादमी ने फतवा लगाया, ना सीना के इस पे गुस्ताखी पर जिसने कहा इस बात को, तो क्या एक बात बताइए, तो क्या यहाँ से इतना लंबा हो जा सकता है, अब सुन जा रहे क्या क्या कह रहा है, तुम्हारी बकवास से कुछ हो जाएगा तो बताओ मुझे, अरे तो तुम बहुत अपने आप को बोलते हो कि मैं आशिक रसूल हूँ और तुम्हारे जवान के मौलाना बोलते, तुम आशिक रसूल ना हो क्या, हम तो ऐसे आशिक रसूल है कि दुनिया इस बात की गवाही देता है, हमारा छोड़ो ना, अच्छा तुम क्या बोलते हो कि हम बहुत बड़े आशिक रसूल हैं, तो हम तो ही आशिक रसूल, हाँ तो फिर जाओ, कितने को लेके जाओगे, कितने को लेके जाओगे, कितने साथ जाओगे उतना को लेके जाएंगे, 100% अगर उधर रमजान नहीं गया तो उधर उधर रमजान चलेगा, तरावी होंगी, हाँ आगे चल रहा है।
अच्छा मैं एक ही काम कोई है मैं। अच्छा क्या बोले फिर से बोलो। हाँ क्या बोले, तराजू कर रही है एक ही काम है। हाँ भाई 17 रमजान बता रहे तुम। जी जी बोलो ना। तो जो हमारे उलमाए अकाबरीन है जो मस्जिदों में नहीं है जी, तो वो जाएंगे, लेकिन जो मस्जिदों में है वो कैसे चले जाएंगे। तो अभी क्या जरूरी है, नमाज तराबी या सरकार के नामों से रिसालत पर पहरा है? क्या जरूरी है ये बताओ। नमाज तराबी, नमाज तराबी। अच्छा नमाज तराबी। हाँ जसरुल्लाह की रिसालत पर कोई नहीं है। माज अल्लाह कफरुल्लाह कफरुल्लाह नहीं है। हमारे नबी की सुन्नत नहीं है। क्या नबी की सुन्नत है? अरे तीन तीन कुत्ते भोंक रहे तुम, ओ जालिम, ओ जालोदी, ओ बदतमीज, ओ कुरंदर की औलाद, ओ आलंदर की पैदावार, ये तुम्हारे हम पर नहीं चलने वाली। सुनो ना चल रहे, ये फोन काटा तो पक्का हरामी साबित होगा। काट दिया ना, काट दिया क्या इसको? रात भर मेरे लिए तू लगाते रहिए, इसको फोन लगाते रहिए। इससे ये कहो कि तुमने कोई एहतजाज करा अभी तक कोई वो उठाया, और मरदूद ये तरावी और नमाज किसके सदके में मिली है हमें, नमाज बाद में या पहले? हेलो कांटे का लगा दीजिएगा। अरे नहीं यार ये लोग कुछ नहीं बोलेगा यार, इस लोग को क्या पता है, जाहिल गवार लोग है साले, अनपढ़ गवार सुअर लोग है लोग, ये लोग तो नमाजी बोलेंगे, ये लोग को इतना फर्क रहेगा तो ये लोग को। चलो ठीक है आराम करो, 12 बजने वाले हैं। चलो ठीक है जी, 12 बजे ठीक है, चलिए लगेगा लगेगा। वालेकुम अस्सलाम। लगा रहे हो? लगा रहे हैं। इसे ये बात करना आपके नमाज जो मिली है किसके सबके मिली है, मर्दूद पहले वो जरूरी है, ये जरूरी है कि मर्दूद साले बदतमीजी कर रहा है। फोन क्यों काट रहे कर। हेलो लग रहे फोन क्यों काट रहे हो? हेलो काट दिया साला फोन फिर इसको लगाते रहो, अभी 12 बजने में 4 मिनट बचा हुआ है, 12 बजे तक लगाते हो आ गया। एक बार भी कॉल काटे ना साहिर भाई जी, दो आदमी कॉन्फ्रेंस नहीं हो पाती है ना मेरे मोबाइल में। अच्छा एक काम कीजिए, लगी तो उसका नंबर लगी तो किसका? उसी का, उसी का नंबर लगी तो 9 7 6 1 6 1 2 4 2 4 5 8 3 4 3 4 2 4 6 8 उसको बढ़िया से धुलाई करना पड़ेगा। हेलो चलो ठीक है, सो आराम करो। ठीक है सलाम अलैकुम।